हेलो गाइस, दिस इज़ अभिषेक। आज के वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ, ये मेरे पास इयॉन गाड़ी आई है। इसमें इंजन ऑयल लीकेज हो रहा है। वो मैं आज फाइंड आउट करने वाला हूँ, कहाँ से लीकेज है, क्यों लीकेज हो रहा है, वो आपको मैं थोड़ी देर में समझाऊंगा। आप जैसे कि देख पा रहे हो वीडियो में, इंजन ऑयल फिल्टर के यहाँ से लीकेज हो रहा है। मैं अभी पॉइंट आउट करके भी दिखा रहा हूँ, ऑयल फिल्टर के यहाँ से लीकेज हो रहा है। इंजन ऑयल के ड्रॉपलेट्स भी ऑयल फिल्टर के ऊपर दिख रहे हैं आपको, वहाँ से लीकेज हो रहा है। गाड़ी सर्विस के लिए आई चुकी है। अभी सर्विस के काम के साथ इसका हम लोग इंजन ऑयल चेंज कर रहे हैं, तो उसमें ऑयल फिल्टर भी मैंडेटरी चेंज होने ही वाला है। तो जस्ट मैं लीकेज कहाँ से था वो दिखा रहा था आपको। दोस्तों देख लो, इसका अभी सर्विस का काम चल रहा है। ये ऑयल फिल्टर है इसका, मुझे ऑयल चेंज हो रहा है। ब्रेक पैड क्लीन अप हो रहे हैं। दोस्तों देखो, फिल्टर डाल दिया है गाड़ी में। ऑयल लीकेज पूरी तरह से रुका हुआ है। यही यही पार्ट की वजह से लीकेज हो रहा था। भाई लोग, इयॉन गाड़ी रेडी हो गया है, आप देख सकते हो। सर्विस से कंप्लीट हो गया गाड़ी। यहाँ पे भी देख लो, प्रॉपरली सर्विस्ड हो गया। डैशबोर्ड पॉलिश है, गाड़ी अंदर से एकदम ब्रांड न्यू लग रहा है। इसका ऑयल लीकेज भी अभी टोटली बंद हो गया है। फिर दोस्तों, कैसा लगा मेरा ये वीडियो, प्लीज़ मुझे बताइए कमेंट में। पसंद आएगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अभी के लिए बाय बाय, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय। जैसे कि दोस्तों आपने वीडियो देखा, वीडियो देखने के बाद आपको ये तो बात समझ में आई रहेगी कि ये गाड़ी का जो ये प्रॉब्लम है, यूनिक प्रॉब्लम है। तो ये गाड़ी का मैंने प्रॉब्लम आपके साथ शेयर किया। वैसे आपके पास और कोई दूसरा गाड़ी रहेगा, जैसे कि समझ लो मारुति ज़ेन है, या मैंने बहुत पुराने गाड़ी का नाम लिया, समझो वैगन आर है, या कोई भी गाड़ी है जिसके ऐसे कुछ प्रॉब्लम्स रहेंगे जो आपको समझ नहीं आ रहे कि कैसे ये प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करूँ मैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं थ्रू कमेंट्स। नहीं तो आप मुझे मेल कर सकते हो, नहीं तो आप मुझे कॉल कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया हुआ है, आप कॉल कर सकते हो मेरे को। तो और एक चीज़ आपको इसमें मुझे ये समझानी है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो आपको एक बात इसमें समझ में आएगी कि जो भी कोई यूनिक गाड़ी रहेगा, उसका कुछ भी प्रॉब्लम रहेगा, वो आपको हर वक्त समझ में आएगा। तो समझो आपके पास वैगन आर गाड़ी है, आपके दोस्त के पास स्कोडा का गाड़ी है, और मैंने वीडियो स्कोडा के बारे में डाला, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो समझो सेम प्रॉब्लम आपके दोस्त के स्कोडा की गाड़ी में हो गया। तो आप एटलीस्ट उसको गाइड कर सकते हो, भाई ये वीडियो देख, तू इसमें समझ में आएगा, तेरे को ऐसा प्रॉब्लम है, तू ये बंदे के साथ कांटेक्ट कर ले, ऐसा। तो इसके लिए मैं आपको इतना सब डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दिया है उसको क्लिक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय।